अगर तुम सिर्फ एक अनाज का दाना अपने दिन की ग़िज़ा में से निकाल के अल्लाह की किसी मखलूक को खिलाओ, किसी परिंदे को खिलाओ, किसी कीड़े को खिलाओ, किसी चूंटी को खिलाओ, तो उस गैर मखलूक की दुआ से तुम्हारे आने वाले काम बनना शुरू हो जाएंगे और तुम्हारे रिज्क में बरकत होना शुरू हो जाएगी। क्योंकि अल्लाह अपनी हर मखलूक से प्यार करता है। तुम उसकी मखलूक को अपने हिस्से में से रिज्क खिलाओगे तो वो अपनी रहमत से तुम्हें माला माल कर देगा, तुम्हें